अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आज की जो प्रोडक्ट है जिसको हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं वो है जी ऑडियोनिक कोको C7 डॉकिंग स्टेशन स्पीकर दैट इज़ स्मॉल साइज एंड लाउड साउंड। और इसके कुछ फीचर्स हमें प्रोवाइड किए गए हैं बॉक्स पर सारे। दैट इज़ BT वर्जन 5.0, USB सपोर्टेड एंड एक ज़बरदस्त सी कॉम्पैक्ट सी डिवाइस की और डिज़ाइन है इसका। अनबॉक्स कर लेते हैं इसको जल्दी से। चार्जिंग केबल है इसके साथ और वारंटी कार्ड है इसमें। हेयर इट इज़ कूल डिज़ाइन है प्लस डॉकिंग स्टेशन है इसमें। ऑन का बटन है बॉटम पर, ऑन कर लेते हैं इसको। The Bluetooth device is ready to pair. और इसको आप डॉकिंग स्टेशन के तौर पे यूज़ कर सकते हैं फॉर मोबाइल। ज़बरदस्त है इसका साउंड है। वीडियो को ज़रूर लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को।